तो दोस्तों देख सकते हैं आज हमारे पास पल्सर 180 आई है 2011 मॉडल। और हमारे पास ये किस काम के लिए आई है मैं आपको दिखाता हूँ कि इसकी जो हार्निस है वो बहुत ज़्यादा ख़राब हो रही है। 2011 से अभी तक चेंज भी नहीं हुई है। तो आज हम इसकी हार्निस चेंज करेंगे और आपको दिखाएंगे हार्निस कैसे चेंज होती है। और दूसरा काम और है इसके अंदर, वो है क्लच प्लेट चेंज होने का। तो इसकी आज क्लच प्लेट भी चेंज करेंगे और हार्निस चेंज करेंगे और देखेंगे किस तरीके से चेंज होती है। आइए देखें। हमने पूरी वायरिंग इसकी निकाल ली है, ठीक है। और ये देख सकते हैं आप सारे कपलर वगैरह सब अलग अलग कर दिए हैं हमने, ठीक है। अब इसमें से ये सामान हमारा जो आएगा वो ये है। एक तो ये मॉडर्न स्विच आएगा राइट साइड का, ये मॉडर्न स्विच हो गया। क्लच की असेंबली आएगी पूरी, ये देख सकते हैं आप पूरी डेड हो रखी है। और ये चार्जर है हमारा, इसकी तारें टूटी हुई हैं तो हमें अलग से लगानी पड़ेंगी, तो कोई फ़ायदा नहीं है, वायरिंग डाल रहे हैं। ये हमारी थी ख़राब पहले से, ये भी हम चेंज करेंगे। ये सेल्फ की है, ये भी, इसको भी चेंज करेंगे। और ये सेंसर है, इसका सेंसर की भी तारें टूटी हुई हैं। तो अब वायर हार्निस चेंज होगी तो फिर सब कुछ नया ही चाहिए, क्योंकि वायरिंग काटेंगे नहीं हम कहीं से कहीं तक, फिर वायरिंग डालने का कोई फ़ायदा नहीं है। तो इसलिए हम पूरी वायरिंग लेंगे, तो उसके साथ जो भी सामान इसका इसके रिलेशन में है, रिलेटेड है इसका, वो सब हम चेंज करेंगे। देख सकते हैं दोस्तों हमारे पास सारे बजाज के पार्ट्स अवेलेबल हैं। और ये मॉडर्न स्विच हमारा बजाज का नहीं मिल पाया तो हमने मिंडा का यूज़ किया है। एक ये हैंड ब्रेक स्विच है मिंडा का, बाकी सब बजाज के हैं। और मोटुल का इंजन ऑयल है 1030। पूरी हार्निस कंप्लीट बजाज की है हमारे पास, पूरी बजाज की हार्निस है हमारे पास। और अब
कंप्लीट हो चुकी है। हार्निश डाली है हमने और क्लच प्लेट का काम किया था। भैया ऑन करो, सारी चीज़ें चेक करो। हेडलाइट, डिपर, पार्किंग लाइट देख सकते हैं आप, सारी जल रही है। इंडिकेटर, लेफ्ट, ब्रेक लाइट, पार्किंग लाइट भी देख सकते हैं आप दोस्तों, सारी जल रही है। और इनका क्लच का भी काम हुआ है और कंप्लीट हार्निश डली है। हमने सारे कपलर्स 2 कपलर जोड़े हैं, कोई कहीं से कटिंग नहीं करी है। और भैया कैसी रही वायरिंग डालना, कैसा रहा आपका एक्सपीरियंस? बढ़िया। मैं इनके पास करीब, मेरी बाइक को 12-12.5 साल हो चुका है। मैं इन्हीं के पास आके कराता हूँ। पिछले 3-4 साल से मैं फरीदाबाद रह रहा हूँ, तो मुझे वहाँ का किसी का भी काम पसंद नहीं है। इरफान भाई के पास आके मेरे को 100% सेटिस्फेक्शन मिलता है और मैं खुशी खुशी जाता हूँ। तो देख सकते हैं आप भाइयों, ये भाई सब फरीदाबाद से आए हैं और पहले यहीं पर थे, अभी वहाँ शिफ्ट हो गए हैं। तो इतनी दूर से आकर फिर भी हमारे पास ही गाड़ी ठीक कराते हैं, क्योंकि इन्हें कहीं भी सेटिस्फेक्शन नहीं मिलता। ओके।